हेलो भाई लोग, वेलकम टू माय चैनल जेके स्टार्टेक्स। आज हम लोग मतलब इसका साउंड क्वालिटी चेक करने वाले कैसे रहने वाला है ये। तो मतलब बोर्ड रॉकर्स का साउंड कंपैरेटिवली देखने वाले हम लोग। तो हम लोग एक गाना बजा देते हैं अभी फ़िलहाल। बजा दिया, आएगा अभी। भाई भयानक आत्मा लगा है, कॉपीराइट मत मारना, सॉरी निकले भाई। ओके अभी भाई म्यूज़िक का देख लेते हैं, फिर देख लेते हैं। अभी आगे लेके जा रहा हूँ मैं। भूत प्रेत, चुड़ैल और काला जादू जैसी नापाक शक्तियां थर थर कांपने लगती है। म्यूजिक 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। अच्छी क्वालिटी आ रही है, फुल है ना भाई। अभी थोड़ी कम आ रही होगी क्योंकि मैं पहना नहीं है, तो बहुत अच्छी आ रही है। मतलब अच्छी क्वालिटी आ रही है भाई, अच्छी है। फिर मतलब अब इससे हम लोग देंगे, उतनी भी अच्छी नहीं है, मतलब अराउंड 4 आउट ऑफ 5 स्टार्स इसको हम लोग देंगे। और मतलब अब इसकी बैटरी के बारे में बोल दूँ तो मतलब अच्छी खासी है, 20 आवर्स सच में दे देती है। ऐसे बोलते नहीं ये लोग, सच में दे देती है उसकी। और क्या बताऊँ, अभी इधर जो ये इसके लिए बॉर्निंग प्लस के लिए सॉरी ब्रो, और मतलब इसमें आप बढ़ा सकते हो अपना, और इसमें देता ये माइनस बटन है। हो गया भाई, मतलब बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छे ऐसे साउंड ले लो आप चाहिए तो। मतलब 1500 का है तो आप चाहे तो ले सकते हो। बहुत अच्छा है प्रोडक्ट और साउंड क्वालिटी भी अच्छी है। तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना, और बाय। थैंक यू, वेलकम टू। फिर से आना जेके स्टार्टेक्स में और मेरे सारे वीडियोस देख लेना चैनल के इसमें जाके, ठीक है। बाय।